जब भी ब्रेक लगाने पर आवाज़ आती है चू चू की, तो ब्रेक में ब्रेक शू होते हैं वो हार्ड हो जाते हैं, उसमें हम ब्रेक मार लगा के क्लीन करते हैं तो हमारी आवाज़ ख़त्म हो जाएगी। तो हम पहले ब्रेक के नट खोलेंगे और एक्सल का नट खोल के पहिए को बाहर निकालेंगे, उसके बाद इसमें रिबॉन लगाएंगे। देखो वीडियो को पूरा देखो। देखो ये 19 नंबर का बोल्ट खोल दिया, एक्सल का खोल रहे हैं। एक्सल हमने बाहर निकाल दिया, ये ब्रेक शू हमारे, हम इस पर रेग मार लगाएंगे और इस पर रेग मार लगाएंगे तो हमारी ब्रेक शू की आवाज़ ख़त्म हो जाएगी। इससे हार्ड चिकने हो जाते हैं तो फुर्दरे करने होते। देखो ऐसे साफ करें इनको, नया रेग मार लें, इनका जो चिकनापन है वो दूर हो जाएगा। कितना फर्क दिख रहा है आपको? फर्क ये देखो, यदि चिकना है यदि फुर्दरा है, रंग में भी फर्क दिख रहा होगा। इसको इसमें भी रेग मार लगाते हैं और इससे ब्रेक की एज भी बढ़ जाती है, लाइफ बनती है इससे। ये वाला निशान दिख रहा है, यहाँ पे आएगा, ये वाला यहाँ पे आएगा। इसको ऐसे पकड़ा, ऐसे खींचा,